Now you see question number 15. 15 was done, na? 16. Yes. 16 mein, for example, you have log x to the base e square. So log a to the base b can be log a by log b. Then this is log x. So 2 samne aayega. So 2 log e. This is log x. Log e ka value 1 hai. So your y is what is? Half times log x. Then we'll say differentiating with respect to x, you will have dy by dx equal to half being the constant, d by dx of log x. This is half 1 upon log x, phir derivative of log x. So ye half 1 upon log x, a 1 by x, their final answer is 2x log x. Understood? Yes. Yes. Likh lijiye. Tell me once you're done with copying. Okay, all of others, is it complete? Yes, sir, done. Yes, sir, done. Okay. Done, sir. Give me bar equal to yeah, 17th question. Differentiating
with respect to x. We cannot see your screen. So we cannot see. Dy by dx. Yeah, but I have presented it. No, sir, you are just showing not present. Yes, yeah, sir, now it is coming. Now is it visible? Yes, sir. Yes, sir. So it is d by dx of log x the whole square. We'll go for the raised to wala formula. This will be like 2 times log derivative of a, which is log x. Okay, is it samjha? Yes, sir. There is 2 log. Can you repeat the second step? See, derivative x ko kya hoga? 2x na? Yes, sir. Right. Then derivative of base. Yes. Okay, now this derivative of log x will be 1 upon log x. Phir se derivative of log x. So it is 2 log log x 1 upon log x. Okay. Derivative of log x is 1 upon log x, then derivative of log x. Okay, the derivative of log x is 1 upon x, so we will have 2 by x log x 1 upon log x into Hello. Yes. Yes. Others, hello. Yes, sir. Okay.
Tell me once you're done with cropping. You want to work this? Yes. Done, sir. Done. Now, the third bit, see. Okay. See, third bit ka first question, you're given y equal to x square plus 4x plus 1 the whole cube plus raised to 4. Okay, now I'll say differentiating with respect to x, your dy by dx will be dy dx of x square plus 4x plus 1 the whole cube. X cube minus 5x minus 2 raised to 4. Okay. Now, bol, iska derivative kya aayega pehle? 3x square plus 4x square. ये raised to में लिखने का, तुम लोग homework में ये 2 को नीचे लिखते हो, ठीक है ना? फिर माइनस फोर प्लस प्लस फोर बेस कौन बोलेगा डेरिवेटिव ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस फोर एक्स प्लस वन ठीक है बराबर ना यस यस नेक्स्ट चलो इसका डेरिवेटिव बोलो 4 x cube minus 5x minus 2 the whole cube raised to 3 derivative of x cube minus 5x minus 2 so this is 3 x square plus 4x plus 1 the whole square now bolo derivative of x square 2x 2x derivative of x 1 derivative of 1 0 derivative of x cube 3x square 3x square derivative of x 1 derivative of 2 0 0 so your final answer is 3 times 2x plus 4 x square plus 4x plus 1 the whole square plus 4 times 3x square minus 5 x cube minus 5x minus 2 the whole cube. Understood? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. किसी को भी डाउट है प्लीज आस्क मी आई एम रिपीटिंग इट वंस अगेन स्पेशली जिन्होंने होमवर्क में कुछ गलतियां की थी वो लोग और इसमें कुछ लोगों ने आई थिंक होमवर्क नहीं भेजा था आई वोंट टेक देयर नेम्स ठीक है प्रीति समझा दोनों प्रीति यस सर यस हाँ बोलो श्रावण सर हमने लास्ट स्टेप में जो ऊपर का जो था 2x plus 4 plus 0 उसको नीचे x square plus 4x plus 1 the whole square वाले फॉर्म में क्यों लिखा नहीं रे बाबा मैंने ये पहले लिखा हो बाद में लिखा ओके
हाँ सर समझे श्रावणी तुमने होमवर्क नहीं भेजा ना मुझे सर वो क्या हुआ कि विनय मेरा संडे का लेक्चर मिस हो गया तो विनय सर ने ना कल अपलोड किया था और मैंने अभी जो केमिस्ट्री का लेक्चर हुआ ना उसके पहले ही वो 2 घंटे का लेक्चर अटेंड किया तो अभी मैं वो होमवर्क करूंगी ओके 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 ठीक है और किसी ने गौरव ने जो राइट किया था कवल तो बहुत दिन के बाद लेक्चर बैठा लगता है हेलो सर हाँ सर कल कॉलेज का लेक्चर है तो इसके लिए मैं और एक्स्ट्रा क्लास में बैठता है मैथ्स के सर लेक्चर कौन सा संडे को कौन सा लेक्चर रहता है सर रहता है कॉलेज का मेरा टुडे ओके इसके लिए मैं बैठा है सर मैथ्स के लेक्चर के लिए संडे का भी रहता लेक्चर सर सुबह रहता है टाइमिंग सुबह 10 से 12:30 से कुछ रहता सर 10 बजे रहता है ना बाबा मैं 8 बजे लेता हूँ लेक्चर हाँ सर पर 8 बजे भी रहता है एक लेक्चर सर 8 से 10 फिर 10 से 12:30 ऐसा रहता है संडे नाइस यार प्रीति गौन समझा आपने मिस्टेक किया था क्या होमवर्क में दीक्षित कॉलेज से है ना तुम कवल यस सर मुझे जरा टाइम टेबल भेजना जरा टाइम टेबल रहेगा ना हाँ सर मुझे जरा भेजना टाइम टेबल मेरा फ्रेंड है तुम्हारे कॉलेज में मैं चेक करता हूँ जरा या प्रीति प्रीति आई थिंक तुम्हारा कुछ गलत किया था ना प्रीति गौन अभी समझा आपको ये होमवर्क में आपने गलत किया था मेरे ख्याल से ना अभी समझ में आया कंसेप्ट बाबा की बताओ फिर से बताओ बताता हूँ मैं ठीक है ये हेलो यस सर ठीक है नाउ सेकंड सम हो गया आई थिंक सबका यस सर यस सर यस सर इसने नो सर बोला था क्या कैन आई मूव अहेड द नेक्स्ट सम हेलो यस सर यस सर यस ओके देन नेक्स्ट में y इक्वल टू 1+4x raised to 5 3+x -x² raised to 8a so I'll say differentiating with respect to x dy by dx will be 1+4x raised to 5 3+x -x² raised to 8 see this is your u into v form so it is u derivative of v plus u sorry v derivative of u so 1+4x raised to 5 okay bolo iska derivative bolo 8 3+x -x² raised to 7 raised to 7 derivative of 3+x -x²
One second ना, प्रीति गाउंड विल टेल नाउ, इसका डेरिवेटिव बोलो बाबा. यस सर. बोलो. टेल मी डेरिवेटिव ऑफ दिस. फाइव. हाँ. वन प्लस फोर एक्स. डेरिवेटिव्स बेटा रेस टू क्या आएगा. फोर. वेरी गुड. फिर डेरिवेटिव्स ऑफ बेस क्या है. बेस वन. वन प्लस फोर एक्स. ठीक है ना. Four. तो इसको बेस बोलते हैं. समझा अभी बाबा. यस सर. उसका पावर सेवन आएगा ना. डेरिवेटिव ऑफ बेस क्या हुआ. सो थर्ड ब्रैकेट के ऊपर रेस टू नहीं आएगा ना डेरिवेटिव. इधर का बोल रहे हैं आप. ये सर डेरिवेटिव ऑफ थ्री प्लस एक्स माइनस एक्स स्क्वायर है ना. ये वाला ना ऊपर. हाँ ये बोल रहे हो आप. देन इट इज वन प्लस फोर एक्स रेज टू फाइव एट टाइम्स थ्री प्लस एक्स माइनस एक्स स्क्वायर रेज टू सेवन. ना बोलो डेरिवेटिव ऑफ थ्री. जीरो. जीरो. डेरिवेटिव ऑफ एक्स. One. Derivative of x square. Two x. Derivative of one. Zero. Derivative of x. One. So your final answer is, देखो, eight times. 1 minus 2x, 1 plus 4x raised to 5, 3 plus x minus x square raised to 7, plus 5 into, तुम्हारा 4 बचता है ना, तो उसमें 20 लिखता हूँ, 3 plus x minus x square raised to 8, 1 plus 4x raised to 4, understood? Yes, sir. Yes, yes, sir. New students, say hello. Krishna. Yes, sir. आवाज नहीं आया कृष्णा आपका. सोहम. Yes, sir. Okay, Priti. What about Madhavi? Sakshi. Sarthak. Yes, sir. Yes, sir. Okay, Arbia, good. Okay, Gaurav. Likho. यार तुम लोग मुझे ऐसा आंसर देते नहीं हो. होमवर्क तो अच्छा अच्छा करके भेजते हो. हाँ घर पे मैजिक हो जाता है क्या. नोट्स है क्या मैक्स का. नो सर. नहीं नहीं सर. नहीं नहीं किसी के पास तो रहेगा पक्का. सर अगर पर्सनली जाके लिया तो फिर होगा. ट्यूशन में नहीं देते. तुम लोग बहुत एकदम मैजिक कर देते हो होमवर्क में यार. एकदम बीच में तुम्हारा स्टेप्स रॉन्ग रहता है लास्ट में आंसर रहता था तुम लोग का. टैलेंट है ना मतलब. श्रावणी. yes, सच में आंसर एकदम बराबर नीचे रहता है लास्ट फाइनल आंसर बराबर रहता है बीच में सब जल जल. सर तो आपने उनको पूछा ना ये कैसे सॉल्व किया. अभी से मैं वही करने वाला हूँ. अभी तुम लोग को मैं वीडियो ऑन करने बोलेगा सॉल्व करके दिखाओ बोलने वाला हूँ. कर सकते हो ना कैसे. एक हाथ से मोबाइल पकड़ने का एक हाथ से सॉल्व कर सकते हो ना.
विल ट्राई हाँ विल ट्राई सच्ची तू समझेगा मेरे को अभी तक यस सर पहला बकरा अपना श्रावणी नरसा ले रहेगा बिकॉज उसने होमवर्क नहीं सर कुछ सर मैं सॉरी सर ये लिखे हुआ तो बताओ डन सर अदर्स डन सर डन ओके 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 कार्तिक गुड सेकंड अभी थर्ड में यू आर गिवन ओके आशीष y इक्वल टू x अपॉन रूट ऑफ 7 माइनस 3x ओके सो देखो ये u by v फॉर्म है अपना तो आई विल से डिफरेंशिएटिंग विथ रेस्पेक्ट टू x dy by dx equal to dy dx of x under root of 7 minus 3x so dy by dx equal to देखो this is u by v so it was v derivative of u minus u derivative of v upon v square samjha ye formula yes sir dy by dx derivative of x is 1 now this is like derivative of root x which is 1 upon 2 root x फिर derivative of 7 minus 3x root ka square is what is 7 minus 3x This is root of 7 minus 3x minus x upon 2 root of 7 minus 3x. Now 7 ka derivative will be 0 aur ye tumhara minus 3 upon 7 minus 3x. So this is root of 7 minus 3x. Ye minus minus aapka प्लस 3x अपॉन 2 रूट ऑफ 7 माइनस 3x डिवाइडेड बाय 7 माइनस 3x अब ये क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो dy बाय dx विल बी 2 7 माइनस 3x प्लस 3x अपॉन 2 रूट ऑफ 7 माइनस 3x upon 7 minus 3x so dy by dx will be 14 minus 14 minus 6x plus 3x upon 2 times ye aayega upar so it is 7 minus 3x root of 7 minus 3x so dy by dx will be 14 minus 3x by 2 times 7 minus 3x root of 7 minus 3x understood yes sir ha to sunday ko I will take your test okay फर्स्ट बिट सेकेंड बिट और थर्ड बिट का ठीक है यस सर
इस पर समझा ना क्या, मैं एक सम दूंगा, मुझे आपको करके दिखाना है वीडियो ऑन करके, ठीक है? यस सर। तो बी प्रिपेयर्ड और दांडी नहीं मारने का, तो फिर नेक्स्ट यस लेक्चर बंक करने का। प्लीज टेक दिस चैप्टर सीरियसली, बिकॉज ये चैप्टर आएगा तो नेक्स्ट चैप्टर आएगा और उसका नेक्स्ट चैप्टर आएगा, नहीं तो पेपर टू पूरा ऑप्शन में तुम्हारा। ओम नमः शिवाय, ठीक है? yes. समझा? yes, श्रावणी yes, अकेली पढ़ रही है, बाकी लोग सब विद्वान लोग है क्या यहाँ पे? no. इसलिए मैं बार बार पूछ रहा हूँ, कुछ नहीं समझा प्लीज पूछो, डोंट टेक दिस एक्स्ट्रा एफर्ट ऑफ आस्किंग योर फ्रेंड्स, योर स्कूलमेट्स, कॉलेजमेट्स एंड ऑल दैट, ठीक है? वी आर हियर टू हेल्प यू, तो प्लीज आस्क अस योर डाउट्स। अनलेस यू आर आस्किंग योर डाउट, आई एम नॉट गोइंग टू गेट अ ड्रीम कि दिस गाय इज नॉट गेटिंग और शी इज नॉट गेटिंग करके। सर इन दिस इन द सेकंड स्टेप व्हिच फार्मूला यू यूज? व्हिच वन बाबा? ये this one you're talking sir. This yes sir. See, your derivative of u by v is v derivative of u minus u derivative of v upon v square, okay? Yes sir, thank you. Anyone else has got any doubt, please? Ayush understood, Ankita? Okay, Kaval samjha? Yes sir. Sir, mereko ye black wala part samjha na sir, fir se ek baar. Kaun sa black wala? एक यू बाई वी है तो उसका फॉर्मूला होता है v डेरिवेटिव ऑफ u माइनस u डेरिवेटिव ऑफ v अपॉन v स्क्वायर, ये फॉर्मूला है, ठीक है? हाँ सर। फिर डेरिवेटिव ऑफ x आपका 1 होता है, डेरिवेटिव ऑफ रूट x इज 1 अपॉन 2 रूट x, फिर डेरिवेटिव ऑफ तेरा बेस, बेस क्या है 7 minus 3x, ओके? हाँ सर, हाँ। थैंक यू सर। टुडे दैट सेवा इज एब्सेंट और व्हाट? यस सर, शी वाज नॉट देयर फॉर केम आल्सो। व्हाट? शी वाज नॉट देयर फॉर द केमिस्ट्री लेक्चर आल्सो। Then somebody Yashraj, Aman Khan, I think. Or Kunta. That Siddharth karke tha, he is not there, what? He is not, I think, attending the last two lectures, I think. Sir, usne left kiya. What? He left the class? Yes, sir. Okay. Tell me once you're done with copying. Done, sir. Others? Done, sir. Done, sir. Okay. Then your fourth question. Okay, now we'll say first same differentiating with respect to x, dy by dx will be d by dx of x cube minus 5 raised to 5, x cube plus 3 raised to 3,
ओके तो ये भी आपका u by v फॉर्म है. सो dy by dx इक्वल टू देखो v डेरिवेटिव ऑफ u माइनस u डेरिवेटिव ऑफ v अपॉन v स्क्वायर. अंडरस्टूड द फॉर्मूला फर्स्ट? हेलो. यस सर. यस सर. हाँ श्रेया सिंह बोलो मुझे इसका डेरिवेटिव. श्रेया सिंह. यस सर. बोलिए डेरिवेटिव इसका. श्रेया इसका डेरिवेटिव बोलो. सर नहीं आ रहा है. x raise to 5 का डेरिवेटिव क्या होगा बोलो. बोलना. 5 का इसका डेरिवेटिव बता दो. बोल क्या आएगा. हेलो श्रेया. यस सर. बोलो ना बेटा डेरिवेटिव ऑफ x raise to 5. ट्राई तो करो यार. आई विल टेल यू. नहीं आया तो चलो x raise to n का बताओ. टेल मी डेरिवेटिव ऑफ x raise to n. श्रेया. सर इट्स n into x minus 1. मतलब n into x raise to n minus 1. बराबर. चल वेरी गुड. तो वही अगर मैं 5 बोल रहा हूँ यहाँ पे बोल क्या आएगा डेरिवेटिव. 5 into x 5 minus 1. एक कम हो जाता है बराबर ना. yes. तो ये आंसर आता है ना. हाँ. तो देख सेम में बता चल इसका क्या आएगा. अभी सेम है बाबा टेंशन मत लो. बोलो आराम से बोलो क्या आएगा. ये रेस टू फाइव है इधर बोल. फाइव इनटू इनटू वेरी गुड एक्स रेस टू थ्री माइनस फाइव रेस टू फोर. वेरी गुड. चल देख आया देवे तो अभी देखो ये एक्स की जगह पे क्या है बोलो मुझे. एक्स रेस टू थ्री. हाँ तो इसके लिए उसका डेरिवेटिव. ठीक है बाबा अभी समझा. यस सर. अभी रुको अब तुम ही आंसर बताओगे. रुको बोलो इसका आंसर बोलो. अभी इसका डेरिवेटिव बताओ. थ्री इनटू हाँ रेस टू थ्री प्लस थ्री हाँ रेस टू टू मतलब वेरी गुड. फिर डेरिवेटिव ऑफ बोलो ना बेस क्या है यहाँ पे. x raise to 3 plus 3. वेरी गुड. ठीक है अपॉन ओके क्यूब है ना तुम्हारा ये. हाँ सर. ठीक है दिस इज x क्यूब प्लस 3 raise to 6 हो जाएगा. ठीक है अभी तुम्हारा dy by dx अनम्यूट मत करो सुनो. चलो बोलो x क्यूब का डेरिवेटिव क्या आएगा. श्रेया. श्रेया सिंह.
x क्यूब का डेरिवेटिव 3 × x^2 वेरी गुड। और ये phi का डेरिवेटिव 0 होता है, ठीक है ना, कांस्टेंट है ना। श्रेय आराम से बोलो, डरो मत तुमको, ठीक है ना, आता है आपको, प्लीज डू इट। हाँ चलो फिर से बोलो, डेरिवेटिव ऑफ x क्यूब 3 × x^2 डेरिवेटिव ऑफ 3 क्या होगा 0। वेरी गुड। तो अपॉन ये जो भी है x³ + 3^6 समझा भी श्रेया आपको जरा ये रेस्टू वाला चक्कर। यस सर। ठीक है ओके। नाउ सी आई विल राइट योर फाइनल आंसर। हाँ सी dy/dx विल बी 5 × 3 तुम्हारा 15 x²(x³ − 5^4) x³ + 3^3 ये 3x² × 3 करोगे तो −3x²(x³ − 5^5) x² + 3^2 अपॉन x³ + 3^6 अभी देखो इफ यू वांट यू कैन टेक न्यूमरेटर में 3x²(x³ − 5^4) x³ + 3^2 कॉमन। तो देखो ये तुम्हारा 5 × x³ + 3 − x³ − 5 / x³ + 3^6 तो ये 3x²(x³ − 5^4) x अभी ये कैंसिल हो जाएगा so you will have x³ + 3^4 then you have 5x³ + 15 − x³ + 5 so this is 3x²(x³ − 5^4) 4x³ + 20 / x³ + 3^4 I hope you might have understood. Hello. Sir, एक doubt था. Sir, हाँ. तो वो 9 आएगा ना? 9x. 9 आएगा sir. हाँ sir. Block हाँ sir. First step में. उसमें 3x² बाहर निकाला तो 3 भी बाहर है ना second bracket के तो 9. इधर ये black वाला बोल रहे हो? So it is −3x³ + 15 So it is 2x³ + 30 Okay? Now is it? चले बराबर क्या देख लो बाबा। Yes, yes.
Yeah, you're able to see now, na? Yes, sir. Yes. Yes. Sir, 1 minute, I'm going to access change the net. Tell me once you're done with copy. Yeah, what about others? 1 second, I'm gonna wait for you. Yeah, is it completed? No, sir. No, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yeah, tell me once you're done, huh? Done, sir. What about others? जो कोई कुछ कोई तो नहीं बोल रहा था. Madhavi, understood? Yes, sir. Can I erase it now? Okay, now next sum. See, in your fifth sum, you are given y equal to 1 plus sine square x the whole square, 1 plus cos square x the whole cube. Okay. Now, differentiating with respect to x, your dy by dx equal to d by dx of 1 plus sine square x the whole square, 1 plus cos square x the whole cube. This is a u into v form, so it is u. Derivative of v plus v derivative of u. Tanvi, bolo iska derivative. 3 into 1 plus cos square x raised to 2. 3 into 1 plus. Nahin, phir kya aayega idhar? Derivative of 1 plus cos square x in raised to. Na beta, raised to nahi. Itna hi aayega na, to base hai na aapka. Haan, yes sir, base x hai. 1 minute, haan. बोलो अभी इसका डेरिवेटिव बोलो. वेरी गुड. चलो 2 इनटू 1 प्लस साइन स्क्वायर एक्स रेस टू 1 या फिर नहीं कुछ नहीं ऐसा है. डेरिवेटिव ऑफ 1 प्लस साइन स्क्वायर एक्स. 1 मिनट हाँ रुको. डोंट म्यूट योरसेल्फ. 1 मिनट.
आई बोलो डेरिवेटिव ऑफ वन जीरो कॉस स्क्वायर का बोल क्या आएगा साइन स्क्वायर है ना इधर टू साइन टू देखना इसको एक्स स्क्वायर सोच एक्स स्क्वायर तो क्या लिखते हैं हम लोग टू एक्स ना यस सर का क्या आएगा कॉस स्क्वायर का टू कॉस एक्स फिर डेरिवेटिव ऑफ वन प्लस कॉस स्क्वायर डेरिवेटिव ऑफ कॉस एक्स हाँ शांति से बोलो ठीक है यस सर एक मिनट हाँ बोलो डेरिवेटिव ऑफ वन जीरो डेरिवेटिव ऑफ साइन स्क्वायर का बोलो टू इनटू साइन एक्स डेरिवेटिव ऑफ साइन एक्स ओके गुड सो सी ये थ्री को बाहर लिख रहा हूं मैं वन प्लस साइन स्क्वायर एक्स द होल स्क्वायर वन प्लस कॉस स्क्वायर एक्स द होल स्क्वायर ओके डेरिवेटिव ऑफ कॉस इज माइनस ना तो ये माइनस टू कॉस एक्स साइन एक्स ये वन प्लस कॉस स्क्वायर एक्स द होल क्यूब ओके ये टू अभी लिखा मैंने वैसे वन प्लस साइन स्क्वायर एक्स ये टू साइन एक्स कॉस एक्स ठीक है ना तो देखिए व्हाट आई विल डू नॉट ओनली व्हाट इज 2 sin x cos x sin 2x ना तो उसको मैं बाहर लिखता हूं ब्रैकेट के बाहर सो यू आर लेफ्ट विद आई विल इवन टेक दिस पार्ट आल्सो कॉमन वन सेकंड तुम्हारा 1 प्लस sin स्क्वायर x 1 प्लस cos स्क्वायर x द होल स्क्वायर कॉमन ओके okay, अभी मैं पहले ये लिख रहा हूं देखो तो इधर से तुम्हारा क्या बचेगा टू जरा प्लीज लिसन प्रॉपरली पहले ये लिख रहा हूं मैं पॉजिटिव वाला तो टू बचा वन प्लस कॉस स्क्वायर एक्स ओके माइनस यहां से आपका थ्री वन प्लस साइन स्क्वायर एक्स इज व्हाट इज रिमेनिंग ओके तो ये तुम्हारा साइन 2x 1 प्लस साइन स्क्वायर x 1 प्लस कॉस स्क्वायर x द होल स्क्वायर अभी देखो ये 2 माइनस 3 इज माइनस 1 होगा तो ये 2 कॉस स्क्वायर x माइनस 3 साइन स्क्वायर x माइनस 1 अंडरस्टूड हेलो यस सर मैं थोड़ा डायरेक्टली किया है देखो मैंने है ना जो कॉमन था लिया और ये पॉजिटिव वाला पहले लिखा है और नेगेटिव वाला बाद में बिकॉज ये माइनस है ना आपका अभी देख टू इंटू वन टू और ये माइनस थ्री तो टू माइनस थ्री इज माइनस वन फिर टू कॉस स्क्वायर और ये माइनस थ्री साइन स्क्वायर ओके और किसी को कोई शंका हाँ श्रावण ही ज्यादा हो बाबा कुछ बोला आपने गेट यू सर आई सेड नो डाउट अभी क्लियरली आवाज आया पहले नहीं है दिशा समझा यस कार्तिक कृष्णा पूनम हेलो सर साक्षी सार्थक वरद यस ओके लिखिए ओके गौरव ठीक है ओके आदित्य सी सी
डेरिवेटिव ऑफ वन वुड बी जीरो, कॉस स्क्वायर है ना, तो ये एक्स स्क्वायर सोच, तो टू एक्स डेरिवेटिव ऑफ कॉस एक्स, वन प्लस कॉस स्क्वायर क्यूब है टू, ये ऐसे डेरिवेटिव ऑफ वन इज जीरो, जैसे हमारा सेम टू साइन एक्स, फिर बेस आएगा डेरिवेटिव ऑफ साइन विच इज कॉस, ओके. ना देखो टू साइन एक्स कॉस एक्स इज व्हाट, साइन टू एक्स ना, मेरा ट्रिगो का फॉर्मूला, तो मैंने वो बाहर लिखा है क्योंकि दोनों में है वो. देन आई हैव टेकन वन प्लस साइन स्क्वायर एक्स, वन प्लस कॉस स्क्वायर एक्स द होल स्क्वायर कॉमन. सो देख इसमें यू हैव टू वन प्लस कॉस स्क्वायर एक्स, व्हाट इज रिमेनिंग माइनस, ये तुम थ्री, और बचा तुम्हारा क्या यहाँ पे वन प्लस साइन स्क्वायर एक्स, ओके. देन टू इंटू वन और ए थ्री इंटू वन, तो टू माइनस थ्री इज माइनस वन, फिर टू कॉस स्क्वायर लिखा और माइनस थ्री साइन स्क्वायर. अंडरस्टूड नाउ आदित्य? ओके रितिका, अंडरस्टूड? यस. साक्षी? सौरभ? यस सर. वैष्णवी? यस सर. यश जाधव? यस सर. टेल मी वंस यू आर डन विथ कॉपिंग. Done, sir. Others? Done, sir. Done, sir. Okay. Now, your sixth question is y equal to root cos x root of cos root x. Now, differentiating with respect to x, dy by dx is root of cos x d by dx of cos root x. Okay. Haan, Krishna, tell me the answer for this. Yes, sir. Bolo, iska answer bolo. वन अपॉन टू कॉस एक्स रूट कॉस एक्स, हाँ रूट कॉस एक्स, हाँ प्लस नहीं नहीं फिर आएगा डेरिवेटिव ऑफ कॉस एक्स. वेरी गुड, चल ठीक है, इसका बोल. प्लस वन अपॉन टू कॉस एक्स रूट कॉस एक्स डेरिवेटिव ऑफ कॉस एक्स. रूट है बाबा, रूट बोलती है, रूट है ये, ठीक है? हाँ ओके सर. हाँ रूट, रुका रूट भाई बोल. इसका डेरिवेटिव? इसका डेरिवेटिव नेगेटिव साइन एक्स. ठीक है गुड. ये बोल नेगेटिव साइन रूट एक्स. फिर
फिर डेरिवेटिव ऑफ x रूट एक्स है ना, इसको बोलते हैं। देख इधर मैंने क्यों नहीं किया, बिकॉज ये एक्स था ना, फॉर्मूला है ना अपना। हाँ ठीक है हाँ सर। ये तुम्हारा माइनस साइन एक्स रूट कॉस एक्स, ये माइनस इधर लिखो, माइनस साइन रूट एक्स टू रूट ऑफ कॉस रूट एक्स, फिर डेरिवेटिव ऑफ दिस इज वन अपॉन टू रूट एक्स। द फाइनल आंसर इज माइनस साइन एक्स टू रूट कॉस एक्स माइनस साइन रूट एक्स फोर रूट एक्स कॉस रूट एक्स। अंडरस्टूड अभी ऑल ऑफ यू बाबा? हेलो यस सर यस सर वेरी गुड यस सर। Yeah, tell me once you're done with copying. Done, sir. Okay, others? Done, sir. Done, sir. Okay. Now your seventh question. So given y equal to log sec 3x tan 3x यश इसका आंसर बताओ। यश जाधव हेलो। यस सर बोल इसका आंसर बता। बोल डेरिवेटिव लॉग। हाँ बाबा डेरिवेटिव लॉग ये बोलो। व्हाट इज डेरिवेटिव ऑफ लॉग एक्स? लॉग एक्स सर याद नहीं आ रहा अभी। डेरिवेटिव ऑफ लॉग एक्स बाहर करना पड़ेगा यश, ऐसे नहीं चलेगा। ठीक है प्लीज बाहर करो। श्रावणी यादव बोलो। श्रावणी यादव यस सर गिव मी द आंसर फॉर दिस।
You also don't know? Yeah, Shravani. Yes. Yeah, tell me the answer for this. I'm not able to hear you. Hello, Shravani. No. I think you have some network issue. I'm not able to hear you. Karthik, bata. Hello, sir. Yeah. Yes, sir. Sir, bolo. Ek minute, Shravani ka to abhi awaaz aaya. Ek minute, dekhta hu. Shravani, are you? Hello, sir. Tell me, tell me. 1 upon log x. 1 upon? Log. What is derivative of log x, madam? Bolo. 1 upon log x. Yeah, derivative of log x. 1 upon x. Shravani Zadav. Yes, sir. Derivative of log x kya tha, baba? 1 upon x. Ye kya hoga, bol. Sec 3x plus tan 3x. Then in terms of x. Sorry, sir. What is there in terms of x? Sec 3x plus tan 3x. We'll go for derivative of this, okay? Derivative of sec 3x plus tan 3x. Yeah. So it is 1 upon sec 3x plus tan 3x. Now tell me, what will be derivative of sec 3x? Shravani, derivative of sec x kya tha? So, 1 minute. Sec x plus tan. Sec x into tan. ये क्या होगा बोल? Sec. Sec 3x. Tan 3x. Plus tan x. No. Sorry. बेटा sec x बोलते हो ना, इधर 3x है ना, तो इसे डेरिवेटिव ऑफ 3x. हाँ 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 यस सर. हैं प्लीज रिमेम्बर दिस. देन टेल मी डेरिवेटिव ऑफ tan 3x क्या होगा बोलो. cot. व्हाट इज डेरिवेटिव ऑफ tan x? cot x. डेरिवेटिव ऑफ tan x मैडम? sec स्क्वायर x. Sure now? Final? Yes. This will be what? Sec square 3x. Barabar? Phir kya aega? Derivative of 3x. Please remember this. See baba, jo tumhara formula mein x square pe kuch bhi naya dikhta hai, uska derivative karna hai aap logo ko. Okay? All of you. Yes. Yes, sir. Yes. Yes, sir. तो देखो ये तुम्हारा 3, ओके, दिस इज sec 3x tan 3x plus 3 sec square 3x. न्यूमरेटर में आई एम टेकिंग 3 sec 3x कॉमन, सो लेफ्ट विद tan 3x plus sec 3x by sec 3x plus tan 3x. तो दोनों टर्म कैंसिल हो गया. So dy by dx is what is 3 sec 3x. Understood all of you? Yes, sir. Yes, sir. Let me go through the formulas once. Shravani Zadav. Yes, sir. Just go through the formulas once, huh? You're not prepared, I think, properly. Yes, sir. All of you, this formula should be on your fingertips, Abhi. Okay? All of you. Yes. Sunday I'll get the clear picture, I know. So Zara, please prepare the sums properly, huh? And don't expect to give the questions from the textbook. I'll give you whatever sums I want. You'll have to solve them. Okay? Yes.
आई एम नॉट टेकिंग एनी टेस्ट, ऐसा मत सोचो, मुझे सिर्फ आपका बेसिक्स चेक करना है आपका, सो दैट आई कैन हेल्प यू अकॉर्डिंगली. टेल मी वंस यू आर डन विद कॉपिंग. अरबिया आंसर करोगे? माइक चल रहा है? हाँ अरबिया, नहीं टेल मी वंस यू डन विद कॉपी. What about others? Hello? Okay, Karthik. What about others, Baba? Can I erase it? Yes. Yes. Okay. Now, eighth question. So given y equal to 1 plus sine x degree, okay, and 1 minus sine x degree. Now first of all you should convert your degrees into radians. So ye aapka sine pi x by 180, this is 1 minus sine pi x by 180. पहले ये स्टेप समझो आप लोगों को. यू आई रिमेम्बर ना डिग्रीज टू रेडियन. यस नाउ योर डिफरेंशिएशन, सो dy by dx इक्वल टू dy dx ऑफ 1 प्लस साइन pi x by 180. 1 minus sine pi x by 180. So dy by dx, देखो 1 minus sine pi x by 180. Okay. फिर derivative of 1 plus sine pi x by 180 minus 1 plus sine pi x by 180, the derivative of 1 minus sine pi x by 180. Divided by 1 minus sine pi x by 180 the whole square. Samjha pehle itna aap logo ko? Yes, sir. I didn't get you, Baba. Bolo Shramani, what you're saying? Sir, which formula did we use? U by V. U. Yes. It is V derivative of U minus U derivative of V upon V square. Yes, sir. Thank you, sir.
डन सर या सो सी dy by dx equal to 1 minus sine pi x by 180 this is 0 plus cos pi x by 180 फिर डेरिवेटिव ऑफ पाई एक्स बाय 180 आई होप यू अंडरस्टूड दिस स्टेप समझाइए यस देन माइनस 1 प्लस साइन पाई एक्स बाय 180 दिस इज 0 माइनस कॉस पाई एक्स बाय 180 डेरिवेटिव ऑफ पाई एक्स बाय 180 divided by 1 minus sine those तो ये 1 minus sine okay ये तुम्हारा cos 0 plus cos आएगा ना क्या बोला what happened Yeah, somebody said something. Hello. The second step. Yeah. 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 Zero plus. Na? Beta zero plus is zero. Of that plus on same hi aayega na. Okay. Yes. Then we'll convert them into your radian में once again. देखो पहली बात तो ये common लोगे ना तो ये pi by 180 बाहर आया. इसको मैं cos x degree कर देता हूँ. तो you have 1 minus sine x degree plus 1 plus sine x degree upon 1 minus sine x degree the whole square तो ये term cancel हुआ ठीक है तो dy by dx will be pi by 180 cos x degree ऊपर 2 बचते हैं 1 minus sin x degree the whole square तो ये pi by 90 cos x degree 1 minus sin x degree the whole square understood hello yes. yeah kisi ko koi doubt hai to please ask me hello have you got it all of you यार गिव मी रिप्लाईज यार मैं फिर से करूंगा हेलो यस सर यस फिर से करूं यस अरे समझा क्या हेलो सर वहां माइनस कॉस है कॉस है ना सेकंड स्टेप हां क्या हुआ माइनस कॉस पाई एक्स बाय 180 है ना हाँ बराबर तो ये माइनस और ये माइनस मैंने प्लस कर दिया बाबा ओके See, first of all, you need to convert this degrees into radians. Okay, Aditya, that's why I'm multiplying this by pi by 180. It is u by v. So it is v derivative of u. Huh? What happened? Aman, kya hua? So, dekho, v derivative of u minus u. derivative of v upon v square ठीक है ना
देन डेरिवेटिव ऑफ वन आपका जीरो है, साइन इज व्हाट इज कॉस, डेरिवेटिव ऑफ दिस एंगल, फिर ये आपका जो है वन प्लस साइन पाई एक्स, डेरिवेटिव ऑफ वन इज जीरो, ओके या इधर मेरा गलत हुआ, एक मिनट हाँ भाई एक सेकेंड, किधर गए, वन सेकेंड ना गाइस एक मिनट हाँ, सी ये तुम्हारा माइनस है अंडरस्टूड, बट सी हाँ ये माइनस, ओके माइनस, और ये डेरिवेटिव ऑफ साइन इज व्हाट इज कॉस, डेरिवेटिव ऑफ एंगल वंस अगेन, फिर देखो व्हाट आई डिड इज ये तुम्हारा एक्स का वन हुआ ना तो पाई बाय 180, अभी ये माइनस और ये माइनस इज व्हाट इज प्लस, फिर ये जो बचा वो लिखा कॉस पाई एक्स बाय दिस और ये पाई बाय 180, अभी इसमें कॉमन क्या क्या है तुम्हारा देखो, पाई बाय 180 और कॉस पाई एक्स कॉमन है ना, तो देखो इसको मैंने कन्वर्ट किया है रेडियन रेडियन में, सॉरी डिग्रीज में, तो दैट्स व्हाई दिस पाई एक्स बाय 180 तुम्हारा x डिग्री होगा, सेम थिंग दिस इज साइन x डिग्री और ये भी साइन x डिग्री, तो ये माइनस माइनस कैंसिल हुआ, 1 प्लस 1 वुड बी तुम्हारा 2, ये 2 वन जा 2 90 जा गया, नाउ अंडरस्टूड आदित्य, यस या ओके टेल मी वंस यू आर डन विद कॉपिंग, तो कन्वर्ट करना नेसेसरी है क्या? हाँ कन्वर्ट करना नेसेसरी है, बिकॉज़ आप जो डेरिवेटिव करते हो ना उसमें आपका जो x है ना दैट इज ऑलवेज इन रेडियंस ओनली, ठीक है, इट इज अ नंबर नॉट इन टर्म्स ऑफ डिग्रीज, ओके यस हाँ, संडे के लिए जो होमवर्क है ये पूरे 8 सम्स फिर से करके भेजने का मेरे को, ठीक है, हेलो यस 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 यस, आई एम लीविंग यू गाइस, हाँ लेक्चर इज ओवर, थैंक यू सर, थैंक यू सर, बाय सर, बाय सर, रिप्लाई करते ठीक है, चलो थैंक यू, बट प्लीज डू द होमवर्क, हाँ चलो एंड जरा प्रिपेयर द सम जो मैंने बोला, आई विल टेक अप टू थर्ड बिट तक का टेस्ट है नेक्स्ट संडे को जो भी है, ठीक है, यस यस सर, थैंक यू, बाय।